का स्वागत है। तो देख सकते हैं हीरो 8 इंजन है। तो आज हम लोग वीडियो में देखेंगे, जैसे आप थंबनेल में देखे हैं कि इसका जो क्रैंक शेफ्ट है, क्रैंक का फ्लूइड अगर सही है या ख़राब है तो क्या चीज़ ख़राब है वो कैसे हम लोग चेक करें। तो वीडियो ये है कनेक्टिंग शेफ्ट, कनेक्टिंग रॉड बाइक का, और ये है हीरो स्प्लेंडर का। लेकिन हर बाइक का लगभग सेम प्रोसेस एक ही है कि इसको ये सही है या ख़राब है तो क्या चीज़ ख़राब है, कैसे पता करें। तो एक ही है सिस्टम। आप लोग पूरा वीडियो वॉच कीजिए, मैं कोशिश करूंगा इसका हर चीज़ का जानकारी देने के लिए। तो देखिए, अगर आप लोगों का बाइक का बहुत साउंड ख़राब है, घट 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 ऐसा स्पीकअप देने से आवाज़ आता है, लेकिन उसको जो आवाज़ है वो आवाज़ आता है वो क्रैंक से कैसे पता करें वो आवाज़ आ रहा है। देखिए, पहले ये जो हम लोग का बड़ा उंगली है और बाकी जो उंगली है, इस प्रकार से हम लोग इसको प्रेशर देंगे। प्रेशर देने के बाद जब हम लोग मारेंगे तो देखिए आवाज़ आएगा। देखिए आवाज़ आ रहा है, और जो आवाज़ आता है वो इसी के चलते आता है। और एक चीज़ देखिए, ये इसका पिस्टन इसके साथ अटैच रहता है, जो कनेक्टिंग रॉड हम लोग बोलते हैं। तो ये जब हम लोग उसको पिकअप देते हैं बाइक का, जब हाई आरपीएम में चलता है तो बहुत ख़राब और बुरा साउंड क्रिएट करता है इसी का चलते। और एक चीज़ देखिए, साउंड नहीं आ रहा है फिर भी ये शेफ्ट ख़राब हो सकता है। क्यों? देखिए, जब इसका चाल बहुत ज़्यादा हो, ये देखिए, अगर इसका चाल बहुत ज़्यादा रहता है तब भी ये ख़राब है, इसको रिप्लेस करना है। नहीं तो फिर कुछ दिन बाद जब ये हाफ इंजन होता है, हम लोग चेक करते हैं इसको। देखिए, ये दोनों उंगली देखिए, ऐसा अगर ज़्यादा डॉग रहेगा तो ज़्यादा चाल रहेगा तो इसको चेंज करना है। नहीं तो इंजन का जो हम लोगों का साउंड है कुछ दिन बाद ख़राब हो जाएगा। और एक चीज़ देखिए, इसका जो मेन प्रॉब्लम था जिस कारण के लिए खोले हैं, देखिए पूरा फ्री घूमना चाहिए। देखिए जाम चल रहा है, देखिए पूरा फ्री घूमना चाहिए। देखिए पूरा जाम है, देखिए जाम हो रहा है। ऐसे भी हम लोग घुमा के देख सकते हैं। बहुत सारा टाइम क्या होता है, इंजन जैसा इस वाला बाइक में हुआ, इसका इंजन ऑयल भी था, लेकिन एक क्रैंक का चलते देखिए जाम पकड़ा। जब इसको खोल के पूरा फाड़ के देखे तो मैं सोचा, देखिए मैं अगर ऐसा प्रॉब्लम फेस करता हूँ तो बहुत सारा मैकेनिक भाई है जो देखेंगे वाला वीडियो, उन लोग को भी देख के थोड़ा बहुत ऐसा पता चल सकता है। देखिए ऐसे क्रैंक का भी बहुत सारा प्रॉब्लम है। तो मैं कोशिश किया हर चीज़ को आपको इस क्रैंक के बारे में जानकारी देने के लिए। और भी बहुत सारा देखिए ये सब लोग चेक कर लिए। इसके बाद जो काम है वो लेद का है, लेद वालों का है। तो बियरिंग भी खराब है, लेकिन इसका बियरिंग देखिए पूरा सही है। और जो पल्ला है, व्हील है, ये भी इसका सही है, लेकिन इसका जो कनेक्टिंग रॉड है इनमें इसका अंदर देखिए बियरिंग रहता है, केज बियरिंग, उसका प्रॉब्लम है और वो जाम है देखिए बहुत। और ऐसे हम लोग बाइक का कनेक्टिंग रॉड जो शेफ्ट है चेक करते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे, मैं थोड़ा बहुत जानकारी दे पाया हूँ, तो मेरे पेज को फॉलो कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट करके कुछ बोलिएगा ज़रूर। थैंक यू।